ingredients for chicken open sandwich: bread, butter, black pepper, boiled chicken, salt, cucumber, capsicum, onion, टमाटो और मेयोनीज। ब्रेड ले लिया, अभी ब्रेड को साइड से हम काट कर देंगे। चारों साइड से इसको काट कर लेंगे। बीच में ऐसे एक काट कर देंगे। ब्रेड को हम काट लिया, अभी इसको रोस्ट करेंगे। ब्रेड को हम अभी रोस्ट कर रहे हैं, इसको हम रोस्ट कर लेंगे अच्छी तरह से। ब्रेड हमारा रोस्ट हो चुका है, अभी हम सारा वेजिटेबल्स को मिक्स करेंगे। बॉइल्ड चिकन, salt according to taste, tomato 2 tablespoon, onion 2 tablespoon, one tablespoon capsicum, 2 tablespoon cucumber, 1 teaspoon black pepper, मेयोनीज 1 कप ऐड कर दिया। अभी इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अभी ये अच्छी तरह से मिक्स्ड हो गया। अभी हम ये ब्रेड को बटर लगा लेंगे। ब्रेड को हम इसके ऊपर हम बटर लगा लेंगे। बटर सारा हम लगा लिया। अभी इसके ऊपर एक चिकन का मिक्सर रखेंगे। अभी हम एक चिकन मिक्स ब्रेड के ऊपर रखेंगे। ऐसे करके सारे ब्रेड के ऊपर एक मिक्स रख देंगे। तो रेडी हो गया हमारा ये चिकन ओपन सैंडविच। अभी हम इसको सर्व करेंगे। तो रेडी हो गया गाइस हमारा चिकन ओपन सैंडविच। कैसा लगा आपको ये रेसिपी, मुझे कमेंट्स करके भेज दीजिएगा। ओके बाय।